आगे जैसी प्रॉब्लम है ना, जैसे एक तो ऊपर जगह आएगी L4 में, L5 में और S1 में। और देखिए S1 में जो तकलीफ रहेगी तो दर्द ही रहा वो नीचे की साइड में आया पूरा। और जब हाँ और एक तो जब इस जगह दर्द रहेगा, एक वो साइड के मारे वही जगह दर्द रहेगा, एक इस जगह दर्द है और इस जगह दर्द है। और बाकी जैसे नीचे L5 और S1 में जो प्रॉब्लम है नहीं, बिल्कुल जब दर्द आएगा तो देखो पूरा बार बार पैर के अंदर आएगा। शरीर तो सके बेटर नहीं होगा। शरीर एकदम लो छोड़ दो, नहीं लो छोड़ दो शरीर एकदम। पूरा हो जाएगा तो बेल बेलो कर लो। ठीक शरीर एकदम ढीलो छोड़ दीजिए तो हो सके, ढीलो छोड़ो शरीर, ढीलो छोड़ो एकदम शरीर। शरीर ढीलो रखो जितना हो सके, टाइट मत करो बिल्कुल भी एकदम, टाइट मत करो मत टाइट। ठीक है, लाल जबरदस्त ढीलो छोड़ो एकदम, कोशिश करो ढीलो रखो जितना हो सके सीधा सर। हाँ छाती मात्र एकदम ढीलो छोड़ो। ढीलो छोड़ो।